अरे अरे, उधर रोड के साइड में क्या पड़ा हुआ है? अरे वाह, यहाँ पर तो कैमरा मिल गया। इसे लेकर मैं सीधा अपने घर पर आ गया। लेकिन इतने मस्त से कैमरा को रोड साइड में किसने फेंक दिया? लेकिन आप लोग कमेंट में बताओ, इनमें से कौन सा कलर का कैमरा निकलेगा? चलो खोल कर देखते हैं। देखा, आप लोग फिर से वीडियो को लाइक करना भूल गए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। चलो अभी मैं सबसे पहले इस वाले कैमरा को खोल कर देखता हूँ। अरे वाह, ये तो स्काई कलर का कैमरा निकला। चलो कैमरा को साइड में रख देता हूँ। अब देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या है। चलो एक एक करके सबको निकाल कर साइड में रख देता हूँ। अब मैं कैमरा का बटन ऑन करके देखता हूँ। अरे वाह, कैमरा तो ऑन हो गया। चलो अब इस कैमरा से इस वाली छोटी स्कूल बस का फोटो खींच कर देखते हैं। क्लिक। अरे वाह, फोटो तो बहुत ही मजेदार और एकदम शानदार निकला।